स्ट्रेस आपके दिमाग या जिस्म को ही नहीं बल्कि आपके दांतों को भी बुरी तरह से मुतासर करती है। अक्सर लोग स्ट्रेस में अपने दांत क्लेंच करके यानी भींच के रखते हैं या रात को सोते हुए ग्राइंडिंग करते हैं। मुसलसल क्लेंचिंग और नाइट ग्राइंडिंग से दांत घिसते हैं, जबड़े पे एक बोझ पड़ता है जिससे दांतों में सेंसिटिविटी, ठंडा गर्म लगने लग जाता है और इसके अलावा आपको जबड़े में दर्द रहता है। जब सुबह सो के उठते हैं तो आपके सर में भी शदीद दर्द होता है। इसका ट्रीटमेंट आपके डेंटिस्ट के पास है जो आपके दांतों का इम्प्रेशन लेके एक नाइट गार्ड बनाता है जो कि आपके दांतों के दरमियान कुशन की तरह काम करता है, आपके दांतों को मज़ीद डैमेज से बचाता है। अगर आप भी इन अलामात का शिकार हैं, अपने करीबी डेंटिस्ट के पास जाएं, अपने मुआयने और तशख़ीस के बाद अपना बर वक्त इलाज करवाएं। शुक्रिया।